नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपसे स्वागत है और फ्रेश और कमाल के वीडियो के साथ हमारे यूट्यूब चैनल टेक्निकल सत्याजी में। दोस्तों, अगर आप फोन में नए नए रिंगटोन डाउनलोड करके सेट करना पसंद करते हो, डेली रिंगटोन्स फोन में चेंज करते हो और आप फोन में ऐसा रिंगटोन सेट करना चाहते हो जो किसी और के फोन में वो रिंगटोन सेट ना हो, मैं आप सभी को इस वीडियो में एक ऐसे रिंगटोन एप्लीकेशन के बारे में बताऊंगा। उस रिंगटोन एप्लीकेशन में आपको बॉलीवुड, हॉलीवुड, टॉलीवुड डिफरेंट कैटेगरी से कमाल के लेटेस्ट यूनिक और डिफरेंट रिंगटोन्स मिलेंगे। और यकीन मानिए, अगर आप उस रिंगटोन एप्लीकेशन से रिंगटोन डाउनलोड करके फोन में सेट कर लोगे और आपके फोन में किसी का भी कॉल आएगा, जब आपके फोन में वो रिंगटोन बजेगा, आपके आसपास जो भी होंगे आपके फोन के रिंगटोन को सुनकर पूरी तरीके से चौंक जाएंगे और आपके फोन के रिंगटोन के दीवाने हो जाएंगे। अगर आप जानना चाहते हो वो कौन सा रिंगटोन एप्लीकेशन है, कैसे रिंगटोन को डाउनलोड करके फोन में सेट करना है, इसके लिए जरूर वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखिए। चलिए ज्यादा टाइम ना लेते वीडियो को हम फटाफट से शुरू करते हैं। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, जरूर से वीडियो पे एक लाइक कर देना। अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, नीचे देखिए लाल रंग में सब्सक्राइब बटन है, सब्सक्राइब बटन दबा के जरूर से चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और साइड में देखिए एक छोटा सा घंटी आइकॉन है, घंटी आइकॉन को दबा के ऑल पे सेट कर दीजिए ताकि सबसे पहले आपको वीडियो नोटिफिकेशन मिल सके और आप उस वीडियो को सबसे पहले देख सको। फिर वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में आइए और यहाँ पर एक छोटा सा कमेंट लिखिए, न्यू रिंगटोन्स। दोस्तों, यहाँ पर ये छोटा सा कमेंट लिख कर जरूर से सेंड कर देना। फिर वीडियो के टाइटल पे यहाँ पर क्लिक कीजिए और नीचे आपको ये ऐप लिंक मिलेगा, लिंक के ऊपर क्लिक करके एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना। दोस्तों, सभी नए नए लेटेस्ट यूनिक और डिफरेंट कैटेगरी से रिंगटोन डाउनलोड करके फोन के रिंगटोन में सेट करने के लिए, रिंगटोन किसी के साथ शेयर करने के लिए एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना है। और एप्लीकेशन लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन है, वहाँ से एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना और आप मेरे लिंक से एप्लीकेशन डाउनलोड करना ताकि सही ऐप डाउनलोड कर सको। और ये सेम इंटरफेस देखने को मिलेगा और यहाँ पर ये सर्च आइकॉन पे क्लिक करके यहाँ से कोई भी रिंगटोन सर्च करके डाउनलोड कर सकती हो। और यहाँ पर देखिए नीचे आपको बहुत सारे कमाल के रिंगटोन्स मिलेंगे और यहाँ पर क्लिक करके देखिए यहाँ पर आपको बहुत सारे कमाल के नोटिफिकेशन ट्यून मिलेंगे और यहाँ से कोई भी नोटिफिकेशन ट्यून डाउनलोड कर सकती हो। डिफरेंट कैटेगरी से रिंगटोन डाउनलोड करने के लिए यहाँ पर क्लिक कीजिए और यहाँ पर देखिए आपको बहुत सारे कैटेगरी ऑप्शंस मिलेंगे। फनी रिंगटोन, बॉलीवुड रिंगटोन यहाँ से डाउनलोड कर सकती हो। एक्सक्लूसिव रिंगटोन, ऑसम रिंगटोन, एटीट्यूड रिंगटोन, बीजीएम रिंगटोन, राउडे रिंगटोन्स, गेमिंग रिंगटोन्स, डोप रिंगटोन्स, कार्टून रिंगटोन, आइकॉनिक रिंगटोन, मूड ऑफ। सो आपको जिस भी कैटेगरी से रिंगटोन यहाँ पर डाउनलोड करना है, यहाँ पर कैटेगरी सिलेक्ट कीजिए। फिर आपको उस कैटेगरी में देखिए बहुत सारे कमाल के लेटेस्ट यूनिक और डिफरेंट रिंगटोन्स मिलेंगे। किसी भी रिंगटोन को प्ले करके सुनने के लिए यहाँ पर ये प्ले बटन के ऊपर क्लिक करके रिंगटोन प्ले करके सुन सकती हो। लेकिन मैं आपको कोई भी रिंगटोन प्ले करके नहीं सुना सकता। आप सभी को पता है यूट्यूब कॉपीराइट को लेकर बहुत स्ट्रिक्ट है, चैनल पे कॉपीराइट इश्यू हो सकता है। जो भी रिंगटोन आपको अच्छा लगे और रिंगटोन डाउनलोड करके फोन के रिंगटोन में सेट करने के लिए यहाँ पर रिंगटोन के ऊपर क्लिक कीजिए। रिंगटोन के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर ये प्ले ऑप्शन पे क्लिक करके रिंगटोन प्ले करके आप यहाँ पर सुन सकती हो और यहाँ पर इसे नोटिफिकेशन यहाँ पर क्लिक करके नोटिफिकेशन में सेट कर सकती हो। रिंगटोन के ऊपर क्लिक करके इसे फोन रिंगटोन में सेट कर सकती हो। डाउनलोड ऑप्शन पे क्लिक करके ये रिंगटोन डाउनलोड कर सकती हो और इसे अलार्म में सेट कर सकती हो। मैं आशा करता हूँ आपको ये छोटा सा वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए वीडियो के नीचे लाइक करना, शेयर करना। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।